जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग एग्जाम। इस दिन आखिर होता क्या है? चलिए आज एग्जाम सेंटर के अंदर का एक वर्चुअल टूर करते हैं ताकि हर एक स्टेप बिल्कुल क्लियर हो जाए और कॉन्फिडेंस भी बढ़ जाए। तो आज हम इन 5 जरूरी स्टेजेस को समझेंगे। इससे एक साफ साफ आइडिया मिल जाएगा कि एग्जाम वाले दिन क्या क्या होने वाला है। तो सफ़र शुरू होता है एग्जाम सेंटर पहुंचने के साथ। देखते हैं कि उस पहले घंटे में आखिर होता क्या क्या है। ओके, तो सेंटर में एंटर करने से पहले हर कैंडिडेट को इन 4 स्टेप से गुजरना पड़ता है। पहले सिक्योरिटी चेक, फिर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन, उसके बाद एडमिट कार्ड पर स्टैंपिंग होगी और फाइनली वेटिंग हॉल में जाना होता है। ये एक स्टैंडर्ड प्रोसेस है जिससे सब कुछ ऑर्गेनाइज्ड रहता है। वेटिंग हॉल से सबको छोटे छोटे बैचेस में मेन टाइपिंग हॉल में ले जाया जाता है। ऐसा इसलिए ताकि भीड़ ना हो और सब कुछ स्मूथली चले। अंदर जाते ही सबको अपना अपना सिस्टम अलॉट कर दिया जाता है। अब सिटिंग अरेंजमेंट को लेकर बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चेयर और टेबल की हाइट आमतौर पर टाइपिंग के लिए एकदम परफेक्ट होती है ताकि आराम से बैठकर एग्जाम दिया जा सके। अच्छा, अब आते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिटेल पर। इक्विपमेंट। कीबोर्ड HP के K100 या 160 जैसा मिल सकता है। लेकिन सबसे जरूरी बात, टेस्ट शुरू होने से ठीक पहले कीबोर्ड चेक करने के लिए 10 से 15 मिनट का टाइम मिलता है। ये टाइम सच में बहुत काम का है। चलिए अब बढ़ते हैं असली एग्जाम की तरफ। सबसे पहले इंग्लिश टाइपिंग। 2 मेन टेस्ट्स में से पहला चैलेंज। प्रोसेस काफी सिंपल है। स्पीकर पर इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे, लॉगिन के लिए ID और पासवर्ड डालना है। इसकी ठीक बाद एक छोटा सा 1 मिनट का डेमो टेस्ट होगा, बस फिंगर्स को वार्म अप करने के लिए। पूरा इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट सिर्फ 5 मिनट का है, एकदम फोकस्ड चैलेंज। बस 5 मिनट का ही खेल है सारा। तो यहाँ एक चीज ध्यान रखनी है, जैसे ही डेमो खत्म हो प्रोसीड पर क्लिक करना है, फिर ओके, और बस 5 मिनट का काउंटडाउन फौरन शुरू हो जाता है। बिल्कुल भी देरी नहीं होती। इंग्लिश टेस्ट खत्म होने के बाद अपने काम को रिव्यू करने के लिए 1 मिनट मिलता है, और इसके बाद हिंदी टेस्ट से पहले एक बहुत ही जरूरी 10 से 15 मिनट का ब्रेक होता है। ये ब्रेक काफी इंपॉर्टेंट है। अब आती है बारी एग्जाम के दूसरे और शायद सबसे क्रूशल पार्ट की, हिंदी टाइपिंग। और यहाँ शुरू में ही एक बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ता है। ये मान लीजिए पूरे एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट मोमेंट हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले बहुत ध्यान से अपना हिंदी फॉन्ट सिलेक्ट करना होता है, कृतिदेव या मंगल। इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। एक बार फॉन्ट सिलेक्ट करके ओके क्लिक कर दिया तो प्रोसेस बिल्कुल इंग्लिश टेस्ट जैसा ही है। 5 मिनट का टाइमर फौरन शुरू हो जाता है और एंड में रिव्यू के लिए 1 मिनट मिलता है। सिंपल। ठीक है, प्रोसेस तो समझ आ गया, लेकिन टेक्निकल रूल्स और पैसेज आखिर कितना मुश्किल होता है? चलिए अब इस पर फोकस करते हैं। यहाँ कुछ जरूरी टेक्निकल डिटेल्स हैं। देखिए, ऑल्ट की काम करती है जो कुछ कैरेक्टर्स के लिए जरूरी हो सकती हैं, लेकिन कंट्रोल और एंटर कीज लॉक्ड रहती हैं। और हाँ, अगर जरूरत पड़े तो फॉन्ट साइज भी चेंज कर सकते हैं। अब पैसेज कितना डिफिकल्ट होगा? देखिए, रियलिस्टिक उम्मीदें रखना जरूरी है। ऐसा नहीं है कि राम जाता है जैसे सिंपल सेंटेंस आएंगे। पैसेज मॉडरेट लेवल का होता है, मतलब कुछ ना कुछ चैलेंजिंग वर्ड्स तो जरूर मिलेंगे। तो डिफिकल्ट का असली मतलब क्या है यहाँ? चैलेंज लंबे लंबे शब्दों से नहीं आता। असली चैलेंज तब होता है जब पैसेज में नंबर्स, स्पेशल कैरेक्टर्स या फिर ऑल्ट की वाले शब्द आ जाते हैं। चलिए अब आते हैं सबसे आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट सेक्शन पर। ये सब कुछ है माइंडसेट के बारे में। एग्जाम के लिए आखिर सही साइकोलॉजिकल अप्रोच क्या है? तो इतनी सारी तैयारी और पूरा प्रोसेस समझने के बाद असली चैलेंज है क्या? क्या ये स्पीड का गेम है या कुछ और? और इसका जवाब है माइंडसेट। असली सक्सेस की चाबी स्पीड से ज्यादा माइंडसेट है। यहाँ गोल टॉप करना नहीं है, बस पास होना है, एक्यूरेसी और शांति के साथ। ये बात हमेशा याद रखनी है। तो आखिरी बात, पैनिक बिल्कुल नहीं करना है। अगर प्रैक्टिस अच्छी है और स्पीड ठीक ठाक है तो कोई इश्यू नहीं आएगा, बस शांत रहना है। क्योंकि आखिर में ये सिर्फ स्पीड का टेस्ट नहीं है, ये माइंडसेट का टेस्ट है। क्या इस चैलेंज के लिए तैयारी पूरी है?